कटक रे मेडिसिन फार्म उपरे राति अधिया चढ़ाऊ जबत है पुला पुला कफ सिरप। कटक रे ड्रग्स कंट्रोल और अबकारी विभाग मिलित चढ़ाऊ बेले विपुल परिमाण कफ सिरप जबत होईछि। गतकाली राति रे कटक सदर थाना अंतर्गत सुमांडी गांव रे थिबा मेडिसिन फार्म उपरे चढ़ाऊ होइतिला। बेआईन औषध किनिबा बिक्री और गच्छित रखिबा अभियोग रे संखत्रास अंचल कृष्णा मेडिसिन फार्म रो मालिक जयराम साहू और सहयोगी प्रफुल्ल कुमार जेना ए दुई जन को गिरफ्त करिछि अबकारी विभाग। फार्म 32 प्रकार बेआईन औषध सह विपुल परिमाण कफ सिरप जबत होईछि। लाइसेंस प्राप्त मेडिसिन फार्म को सील कर दिया जाइछि। बेआईन औषध सामग्री और कफ सिरप बिक्री अभियोग पाई अबकारी विभाग पक्षरु पूर्वरु खोलताड़ चलिथिला। अधिक सूचना लाइव रे उपस्थित रहउछन्ती मो सहयोगी कटकरू प्रभात विषयी। प्रभात, ये निहाती भाव में ड्रग्स विभाग कथा कहतु कि अबकारी विभाग तांको पई गोटे बड़ सफलता, कारण अनेक परिमाण जो कफ सिरप कथा कहा जाउछि जबत करा जाइछि, दुई जन को गिरफ्त मध्य करा जाइछि। किंतु एते परिमाण कफ सिरप काहेकि गच्छित रखा जाउथला ए संपर्क रे कोन अधिक सूचना आसुछि वर्तमान समय? आप जहाँ कहते निश्चित भाव में कटक उपकंठर एत परिमाण कफ सिरप एवं नकली औषध जबत हवा ये निश्चित भाव में गोटे बड़ घटना एवं जहाँ आप कहते ये गोटे बड़ सफलता ड्रग्स कंट्रोलर विभाग एवं ता सहित अबकारी विभाग। ड्रग्स कंट्रोलर एवं अबकारी विभाग मिलित भाव में गतकाली मध्यराति जो रही शंखत्रास सदर थाना अंतर्गत शंखत्रास गाँव अंचल सुमांडी गाँव में कृष्णा मेडिसिन स्टोर रे चढ़ाऊ करथिले एवं मेडिसिन होलसेलर, कारण आप देखिए दुईटी जगार एत परिमाण कफ सिरप एवं मेडिसिन जबत होती। जी रही जयराम साहू कृष्णा मेडिसिन जी रही मालिक गिरफ्त कर जड़े अन्य सहयोगी रही प्रफुल्ल जेना अरड गाँव, कारण आप देखिए दुईटी जगार कफ सिरप को रखा जाइतिला एवं ए कफ सिरप गुड़िक कटक सहर को केउ केउ जगह को सप्लाई करा जाउथिला अबा कटक सहर छाड़ी अन्य जगह को केउ केउ जगह को सप्लाई करुथिला। ताहा बर्तमान ड्रग्स कंट्रोलर विभाग तार खोलताड़ आरंभ करिछि। आपण जानिछथि विगत दिन मानकरे कटक सहररु नकली मेडिसिन बाहरिबा घटना ये नुआ नुहे विभिन्न समय एभली अभियोग मान सामना को आसीछि। नकली मेडिसिन एवं ता सहित विभिन्न समय बहु अभियुक्त गिरफ्त होइछन्ति एवं यार लिंक ओडिशा बाहर रहिछि। एवं ये जो कफ सिरप जबत हवा घटना यार लिंक वर्तमान केउ जगह अछि, केउ जगारु ए मेडिसिन सब आसुतिला एवं केउ जगह को सप्लाई होउतिला, यार वेंडर किए ता सहित याकू सेल्स करिया पई केउ कोई लोक एति प्रभात। आ गोटे बड़ कथा आपण देखिबे जे 32 प्रकार बेआईन औषध मध्य जबत करा जायछि। जो कथा आसुछि सामना को एते लाइसेंस प्राप्त फार्म रहितिला किंतु बेआईन भाव में 32 प्रकार जो औषध रहउतला केमती सेठारे गच्छित रहउतला। देखो दुर्गा जिते देखिए लाइसेंस प्राप्त मेडिसिन होलसेलर कथा कहतु मेडिसिन फार्मा कथा कहतु से माने कागज पत्र नहीं किंतु बेआईन भाव में बहु परिमाण नकली औषध एवं ता सहित नकली कफ सिरप जो कहुँ विक्रय कर विभिन्न समय आप देखिए कटक सहर में जो जो जगार नकली मेडिसिन ठाब होती से जगार बड़ बड़ फार्म सब नकली मेडिसिन जबत होती, अर्थात से माने कागज पत्र करुछंती रेजिस्ट्रेशन करुछंती तांकर व्यवसाय चलाउछंती एवं असली सहित नकली व्यवसाय करुछंती एवं एते परिमाण कफ सिरप जबत हवा एवं जदि ए कफ सिरप ओडिशार केउ केउ जगह को जाउथिला ताहा मध्ये खोलताड़ करिवार आवश्यकता रहिछि। एवं जो फार्म मालिक जी किंतु प्रभात किछि सूचना मिली पारुछि कि जे एते परिमाण कफ सिरप सेटारे गच्छित रहउतला, ये कोन पे गच्छित रहउतला, केउठी की जाउतला, ए संपर्क रे ड्रग्स विभाग एवं अबकारी विभाग किछि सूचना दैछि कि? देखो दुर्गा विगत दिन मानकर आप जानिछथि कटक सहर बड़ बड़ फार्मा उपरे मध्य एभली अभियोग मान सामना को आस्थिला एवं जेतेबेले कटक सहर भितर से माने एक्टिव हेले ड्रग्स कंट्रोलर विभाग एक्टिव होइतला सेतेबेले कटक सहर उपकंठ गुड़िक से वर्तमान तांकर गोटे प्रकार चरा भूई कर सारे नकली मेडिसिन कारण जदि आप देखिए सुमांडी कटक सहर पाखापाखि 15 ରୁ 16 किलोमीटर दूर एवं यही दूर से तार फायदा नहीं कटक सहर रु दूर एभली कारनामा वर्तमान तांकर चलैछन्ती एवं दीर्घ दिन धरी एभली कारनामा चलैथिले एवं गतकाली रातिरे जेतेबेले ड्रग्स कंट्रोलर विभाग एवं अबकारी विभाग मिलित भाव में चढ़ाऊ करथिला यही प्रकार घटना सामना को आसीथिला एवं सेही फार्मा कंपनी की वर्तमान सील कर दिया जायछि। फार्मा
टिकी सिल कर दिया एवं आउ गोटे जगह जितेबाला अरड गाँव में जी सहयोगी रही प्रफुल्ल जेना तांको घर विपुल परिमाण में कफ सिरप जबत कर केवल यही जगह रोला किंबा ये जो फार्म मालिक रही अन्य क्यों जगह रखी एभली कला कारनामा चलाउथिले ताहा तदंत करिवार आवश्यकता रही एवं विशेषकर मुझे कहूली जे कफ सिरप गुड़िक ओडिशार केउ केउ जगह को जाउथला केउ माने ए कफ सिरप सब किनु प्रभात एते परिमाण रो कफ सिरप कथा जो कहउचंती आपण सूचना देउचंती एते परिमाण रो कफ सिरप केउठु आसुथिला एवं केउ कंपनी रो कफ सिरप किछि जणा पड़लानी के संपर्क रे देखो सविशेष तथ्य वर्तमान ड्रग्स कंट्रोलर विभाग तरफ दि जाए कि आप विजुआल्स देखिए एते परिमाण कफ सिरप गच्छित थिला निश्चित भाव में केउटी सप्लाई होउतला एवं केउ जगह कफ सिरप आसुतला कि मैन्युफैक्चर कोउटी होउतला ता मध्ये तदंत करिवार आवश्यकता रही किंतु कटक शहर रू एते परिमाण कफ सिरप गिरफ जबत हब घटना ये निश्चित भाव में गोटे चिंताजनक विषय एवं कटक शहर में आप जानते जे बड़ बड़ मेडिसिन फार्मा गुड़िक रही यही जगार ही ओडिशार विभिन्न जगह को मेडिसिन सप्लाई होता है एवं विगत दिन मानकर कटक सहर बड़ बड़ फार्म चढ़ऊ कर नकली मेडिसिन ठाब कर यार लिंक निहाती तदंत पर ही स्पष्ट हेब प्रकृत में केउठारु आसुथिला एते परिमाण कफ सिरप एवं केउठा को जाउथिला। बहुत बहुत धन्यवाद प्रभात आपनकर तमाम सूचना पे।